नमस्कार दोस्तों, मौसमी फूड चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज का रात का मेनू है मटन कलकत्ता स्टाइल में। आलू पड़ेगा इसमें। इसके लिए पूरा मसाला यहाँ पे तैयार है। प्याज, जीरा, अदरक, लहसुन, हरी मिर्चा, गरम मसाला सब कुछ हम पीस लिए सिलबट्टा पर। आप लोग जो मेरा वीडियो देखते हैं तो जानते हैं हम सिलबट्टा पर पीसते हैं मसाला। और यहाँ पे काटी हुई आलू है और यहाँ पे देखिए मटन का पीस। चर्बी और यहाँ पे फ्राई करना है आलू। आज मौसम भी बहुत अच्छा है, दिन भर थोड़ा थोड़ा करके बारिश हुआ है। अभी भी बादल है आसमान में। तो मटन जो है ना रोटी के साथ ही हम लोग अच्छा लगता है खाने में। पता नहीं किसको कैसा लगता है। तो अभी रोटी बनेगा। चावल है बाबू के लिए, बाबू थोड़ा चावल खाते हैं। यहाँ पे मैंने आटा भी मार के रखे हैं। देखिए दोस्तों, आलू को मैंने फ्राई करके निकाल लिया। अभी यही तेल में हम डालेंगे फ़ौरन। इसमें है देखिए तेज़पात, जीरा, सूखा मिर्चा, छोटी इलायची, लौंग, दालचीनी सब कुछ है इसमें। अभी डाली तो फ़ौरन के लिए। अभी डालती हूँ काटी हुई प्याज। प्याज फ्राई हो चुकी है। अभी इसमें डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। अभी इसमें डालेंगे जीरा का पेस्ट। और साथ में डालेंगे हरी मिर्चा, हरा मिर्चा का पेस्ट। इसको थोड़ा सा पका लेते थे। पकाने के बाद डालेंगे लाल मिर्चा पाउडर और हल्दी। नमक पहले ही डाल चुकी थी प्याज के अंदर। मसाला अच्छी तरह से पक चुका है। अभी इसमें डालेंगे हम मटन। इसको हम फिर सीटी लगाएंगे कुकर में। थोड़ा सा इसको फ्राई करती है कढ़ाई में मसाला के साथ। उसके बाद डालेंगे कुकर में। अभी इसको हम डालेंगे कुकर में सीटी देने के लिए, अच्छी तरह से पक जाने के लिए। देखिए दोस्तों, मटन का कलर लाजवाब कलर है। मटन देखिए कितना अच्छा गल गया। बाबू मुंह में लिया, पूरा हड्डी से छोड़ दिया। कैसा बना है बेटा? खूब अच्छा। मटन तुमको बहुत पसंद होता है ना खाने में? हाँ।
निकाल के खा लिए। हाँ कैसा है बेटा? खूब अच्छा। मटन मेरा बाबू को पसंद पड़ता है, मगर चिकन ही हम लोग ज़्यादा खाते हैं। साया नहीं खाइए अंडा से, 4 आदमी में इतने ही खाती है तो बहुत बड़ा हो जाएगा वीडियो। पूरा प्रोसेस आप लोगों को दिखा दिए कैसे बनाएं। और बाबू खा रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है उसको खाने में, और मांस भी बहुत हड्डी छोड़ दिया। तो आज का वीडियो एक बार ख़त्म कर रही हूँ। आप लोग अच्छा रहिए, खुश रहिए, और मेरा वीडियो आप लोग अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। बेटा बाय बोलो। बाय। और मटन ठीक है ना? चलो।